बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है क्लच बेरिंग के ऊपर। तो क्लच बेरिंग इस गाड़ी का बहुत आवाज़ कर रहा था, जैसे ही क्लच भीजते हैं तो शां शां की आवाज़ आ रही थी। तो आज हम इस गाड़ी का क्लच बेरिंग चेंज करेंगे। ये देखें, ये बेरिंग बहुत आवाज़ कर रहा था, कचरे की वजह से ना चाली भी बंद थी और बेरिंग भी आवाज़ कर गया। चैन इसका ठीक है। तो अब हम इसमें न्यू इंस्टॉल करेंगे बेरिंग। तो यार हमारी वीडियोस को ना लाइक कर दिया करें और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दिया करें, ताकि हमारी अच्छी वीडियोस आप तक पहले पहुंच सकें। और